अस्सलाम वालेकुम। जी, तो हमारे पास पीपीएससी ने अपना प्लानर अपडेट किया है और नई अपडेट के अंदर कुछ नए टाइपिंग टेस्ट की डेट्स और नए रिटन टेस्ट की डेट्स भी आ चुकी हैं, जिनके अंदर सरफ़हरिस्त कारपोरल की रिटन टेस्ट की डेट आ चुकी है और उसके साथ-साथ हमारे पास टाइपिंग टेस्ट भी आ चुके हैं केनाल पटवारी के कुछ नए अज़ला का, जिनमें सबसे ज़्यादा मुझे मैसेज जो मौसूल होते हैं, जो रिसीव बच्चे करवाते हैं मैसेज या कमेंट करते हैं, उनके अंदर जो फैसलाबाद है ना, फैसलाबाद के बहुत मुझे मैसेज आते हैं कि सर कब टाइपिंग टेस्ट होगा, कब होगा। और नंबर 2 पर सरगोधा के आते हैं बहुत ज़्यादा मैसेजेस। तो आज हम इस वीडियो के अंदर देख लेते हैं कि फैसलाबाद वालों की कौन सी टाइपिंग टेस्ट की डेट आई है, उसके साथ-साथ और भी 2 अज़ला का टाइपिंग टेस्ट की डेट आई है। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और वीडियो पूरी देखिएगा। इंशाल्लाह मैं इसके अंदर आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ाने की टिप भी ज़रूर बताऊंगा। जी, तो शुरू करते हैं बगैर किसी देर के। सबसे पहले आपने जाना है जी स्केड्यूल पर और स्केड्यूल के बाद आपने जाके एग्ज़ाम पे क्लिक करना है। तो जो हमारे पास स्केड्यूल हो चुके हैं ना जी 2 अगस्त को स्टेनोग्राफ़र का हमारा जो टेस्ट था शॉर्ट हैंड एंड उर्दू का, उसके बाद जी ये 2 को हो गए हैं आज। उसके बाद जी हमारे पास जो 5 को है ना वो कनाल पटवारी का बावल नगर सर्कल का है, फिर 6 को कनाल पटवारी सर्कल मियाँ वाली का है, फिर 10 को हमारे पास असिस्टेंट डायरेक्टर एयर क्वालिटी मॉडलिंग एनवायरमेंटल मॉनिटरिंग सेंटर का है, फिर 10 हमारे पास 10 अगस्त को, सॉरी अगस्त है, जुलाई ख़त्म हो चुका है, अब अगस्त आ चुका है, क्योंकि पहले जुलाई में आ रहे थे तो अभी अगस्त में सारे के सारे आ रहे हैं। फिर 10 अगस्त को बायोमेडिकल इंजीनियर का है, फिर द वेरियस पोस्ट हैं जी। उसके बाद फिर हमारे पास 11 जो अगस्त है ना उसको कारपोरल का है सीटीडी के अंदर, जो बहुत अच्छी पोस्ट है। ये 467 सीटें हैं, 467 इसमें न। इसकी जो टाइपिंग इसका जो रिटन टेस्ट है वो 11 अगस्त को है। फिर जी 12 अगस्त को हमारे पास है कनाल पटवारी त्रिमु कनाल सर्कल का। फिर जी 12 से लेकर हमारे पास 13 तक चलेंगे। फिर जी हमारे पास 13 से लेकर 16 तक चलेंगे कनाल पटवारी सर्कल जो है ना जी अहमदपुर का। कनाल सर्कल जो अहमदपुर है उसका 13 से 16 तक, फिर 19 से 20 तक हमारे पास चलेंगे कनाल पटवारी लोअर जनाब सर्कल ईस्ट फैसलाबाद का। फिर जी हमारे पास जो है ना वो है, फिर जी हमारे पास जो डेट आ चुकी है वो जी 20 अगस्त को है कनाल पटवारी लोअर जनाब सर्कल जो है ना वेस्ट फैसलाबाद की। इनकी टाइपिंग टेस्ट की डेट्स भी आ चुकी है। तो अब इन बच्चों का टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। अब आप लोगों को जैसे कि पता है 1 साल होने वाला है। अब आपके टाइपिंग टेस्ट को जब सीटें आई थी सन 2023 जुलाई में आई थी, अब 24 अगस्त हो गया। तो अब आप लोगों की टाइपिंग का जो है ना वो तो होना ही नहीं चाहिए कि हमारी टाइपिंग कम है सर। तो अब टाइपिंग जिन बच्चों की फिर भी कम आ रही है, उनको पता है क्या करना चाहिए, उनको अपनी टाइपिंग स्पीड पे फोकस करना चाहिए और कम से कम दिन में 4 घंटे टाइपिंग लाजमी करें। जिनकी टाइपिंग स्पीड 50 से अगर कम है, तो जिनकी 50 से ज़्यादा है वो 2-3 घंटे करके भी अपनी टाइपिंग को इंक्रीज़ कर सकते हैं। और टाइपिंग करने का जो बेस्ट मेथड होता है वो आप इकट्ठे बैठ के 2-2 घंटे या 3-3 घंटे टाइपिंग ना करें। आप दिन में ऐसा करें, जब सुबह उठते हैं 1 घंटा तब कर लें, 1 घंटा 10-11 बजे कर लें, फिर सेकंड टाइम 3-4 बजे 1 घंटा कर लें और फिर शाम को कर लें, ताकि आपकी टाइपिंग फिर उस तरह वो ज़्यादा एफिशिएंसी आ रही होती है। जब एक ही टाइम में करेंगे तो आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ने की बजाय कम हो जाएगी और आप डिप्रेस होना शुरू हो जाते हैं। क्यों? वो असल में तो वो डिक्रीज़ नहीं हो रही होती, लेकिन आपको लगता है कि जब मैंने शुरू की थी मेरी टाइपिंग ज़्यादा आ रही थी, अब जब मुझे घंटा या 2 घंटे होने वाले हैं तो अब मेरी टाइपिंग स्पीड उतनी आ नहीं रही, क्योंकि आपके हाथ थक चुके होते हैं। ह्यूमन है, इंसान थकता भी है। तो इस तरह क्या करना चाहिए, आपको वक्फ़ों के साथ घंटा-घंटा करके टाइपिंग करनी चाहिए। ये थी हमारी आज की वीडियो। दुआ में याद रखिएगा। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफ़िज़।